बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज की वीडियो में हम आपको बताएंगे बाइक का इंजन किस तरह से खुलता है और किस तरह से इसकी प्रॉब्लम चेक की जाती है। एक एक चीज़ को हमने खोल के आपको चेक करवाना है कि क्या क्या चीज़ इसकी ख़त्म है और क्या क्या चीज़ के अंदर डालने वाली है। हमने इस बाइक का जो इसका सामान टूटा हुआ है या ख़राब है वो हमने न्यू डालना। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले हमारे मज़हर बाइक रिपेयरिंग यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और लाइक भी कर दीजिएगा। तो चलते हैं अपने प्रोसेस की तरफ। ये इसका देख सकते हैं आप, लीवर इसका टूटा हुआ है, इसका फ्रंट रिम, गरारी सेट, इसकी वायरिंग, बैटरी, इसकी हर चीज़ हमने ओके करनी है। इंजन को मुकम्मल तौर पे इस वीडियो के अंदर डिसअसेंबल किया जाएगा। ये देख सकते हैं सिलेंसर के पीछे से धुआं मार रही है। तो इसको खोलते हैं और आपको दिखाते हैं।
all nice. Models. All nice. Models. All nice. Models. All nice. Models.
all nights. Popping bottles with the models, with the models. Popping bottles with the models, with the models. Popping bottles with the models, with the models. Popping bottles with the models, with the models.